मैं आज आप सभी के साथ अपनी पहली प्रकाशित काव्य संग्रह जब नाराज होगी प्रकृति के बारे में बात करना चाहती हूँ। ये है मेरी पहली प्रकाशित काव्य संग्रह, जब नाराज होगी प्रकृति। मेरा ये काव्य संग्रह सर्वप्रिय प्रकाशन कश्मीरी गेट दिल्ली से प्रकाशित हुआ है और इसके प्रकाशक हैं डॉक्टर सुधीर शर्मा जी, जो रायपुर से हैं और छत्तीसगढ़ मित्र पत्रिका के संपादक भी हैं। मेरे इस काव्य संग्रह में मैंने जिंदगी के सारे रंगों को समेटने की कोशिश की है। प्रकृति की खूबसूरती, प्राकृतिक आपदा और जिंदगी के सभी रंगों को मैंने इसमें समेटने की कोशिश की है और उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा ये काव्य संग्रह जरूर पसंद आएगा। मैं अपनी कुछ रचनाएं आपके समक्ष प्रस्तुत करूंगी और अगर समय रहा तो एक गीत और गजल भी गाना चाहूंगी। सबसे पहले मैं शुरुआत करना चाहती हूँ कि मेरे शब्दों में कविताएं क्या हैं। कविताएं अकेले रहने नहीं देती, साथ चलती हैं। कविताएं अकेले रहने नहीं देती, साथ चलती हैं। निःशब्द संवेदनाओं की अभिव्यक्ति का संवाद बनती हैं। कविताएं निःशब्द संवेदनाओं की अभिव्यक्ति का संवाद बनती हैं। कलम में ताकत भर स्मृतियों की आवाज बनती हैं। कलम में ताकत भर बनती हैं। अंतर्मन के शोर को बाहर लाने के लिए एकांत बनती हैं। अंतर्मन के शोर को बाहर लाने के लिए एकांत बनती हैं। बिना अभिव्यक्त करे खुद को, बिना अभिव्यक्त करे खुद को कवि मारा जा सकता है। उसे बचाने के लिए नित नया आसमान रचती हैं। उसे बचाने के लिए नित नया आसमान रचती हैं। कवि की सोच को विस्तार दे, कवि की सोच को विस्तार दे, शब्दों को पंख लगा, उड़ान बनती है। युद्ध और शांति के बिगुल की आवाजें लेखनी में भर मुखर आवाज बनती हैं। युद्ध और शांति के बिगुल की आवाजें लेखनी में भर मुखर आवाज बनती हैं। प्रकृति के आंसुओं का हिसाब किताब कर किताब बनती है। प्रकृति के आंसुओं का हिसाब किताब कर किताब बनती है। अंतर्मन के घावों को भर सम्मान बनती है। अंतर्मन के घावों को भर सम्मान बनती है। दो बिछुड़े प्रेमियों के बीच, दो बिछुड़े प्रेमियों के बीच सामंजस्य बिठा पुल का निर्माण करती हैं। कविताएं बेहद जरूरी हैं। कविताएं बेहद जरूरी हैं एक कवि को बचाने के लिए। धन्यवाद। यह थी मेरी पहली रचना। अब मैं अपनी अपने काव्य संग्रह जब नाराज होगी प्रकृति में से कुछ रचनाएं आपके समक्ष रखना चाहती हूँ। पहले मैं कुछ छोटी छोटी शनिकाएं हैं वो आपके समक्ष रखना चाहती हूँ। पहली शंका है जलाशय संवेदनाओं का। महर्षि दधीचि की हड्डियों सा मजबूत नहीं ये दिल। महर्षि दधीचि की हड्डियों सा मजबूत नहीं ये दिल। जिससे बनाए जा सके, जिससे बनाए जा सके गांडीव, पिनाक, सारंग और वज्र। जिससे बनाए जा सके गांडीव, पिनाक, सारंग और वज्र। जिसकी टंकार से फट पड़े बादल, जिसकी टंकार से फट पड़े बादल, वह निकले लावा। फूट पड़े जल की धाराएं, जलाशय है ये संवेदनाओं का, जलाशय है ये संवेदनाओं का, बहता है जिसमें सिर्फ प्रेम, बहता है जिसमें सिर्फ प्रेम।
एक और श्रेणी का है छोटी सी, हर किसी के भीतर गहरी कोठरी में, हर किसी के भीतर गहरी कोठरी में रहता है एक शरारती बच्चा, जो खोजू है, पढ़ाकू है, लड़ाकू है। जो खोजू है, पढ़ाकू है, लड़ाकू है, शरारती है, थोड़ा सा पागल भी। शरारती है, थोड़ा सा पागल भी। वह प्रमाण है आपके जीवित होने का, वह प्रमाण है आपके जीवित होने का। टटोल कर देखिए, अगर है तो ठीक। टटोल कर देखिए, अगर है तो ठीक, वरना देख लीजिए अपनी नब्ज। जिंदा तो है ना आप, जिंदा तो है ना आप। इसी काव्य संग्रह में मेरी एक और शायिका है, आंसुओं की चाशनी में घुल गए शिकवे कई। आंसुओं की चाशनी में घुल गए शिकवे कई। शिकायत का पुलिंदा था, स्याही से धुल गए कई। शिकायत का पुलिंदा था, स्याही से घुल गए कई। बाकी कुछ जो बचे रहे, गुत्थी की तरह उलझे रहे। बाकी कुछ जो बचे रहे, गुत्थी की तरह उलझे रहे। उनका भी सिरा मिलता गया, उनका भी सिरा मिलता गया। आंसुओं ने इतना सहारा दिया, सारे गले गिले शिकवे जाते रहे। सारे गिले शिकवे जाते रहे, जलेबी बन बाहर आते रहे, जलेबी बन बाहर आते रहे। धन्यवाद। एक और छोटी कविता है, कितने झूठे हो तुम। जब नहीं रहूं सामने तुम्हारे, जब नहीं रहूं सामने तुम्हारे, और झरने लगूं आंखों से, और झरने लगूं आंखों से बदली बनकर, तो समझ लेना उस दिन कितने झूठे हो तुम, तो समझ लेना कितने झूठे हो तुम। बार बार अगर मेरी तस्वीर देखने का दिल करे, बार बार अगर मेरी तस्वीर देखने का दिल करे, मेरा अक्स उभर आए, तो समझ लेना उस दिन, तो समझ लेना उस दिन कितने झूठे हो तुम। लेटे लेटे मेरी यादें लिपट जाएं, लेटे लेटे मेरी यादें लिपट जाएं, आंख भर आए, फिर भी कहो कि तुम नहीं चाहते मुझे, तो सच में बहुत झूठे हो तुम, तो सच में बहुत झूठे हो तुम। वैलेंटाइन वीक है तो थोड़ी तो मैं आपको सुना रही हूँ। मेरी अगली रचना है देवदास। आधा चांद खिला होगा जिस दिन, आधा चांद खिला होगा जिस दिन, उस दिन मिलने आऊंगा। आधा चांद खिला होगा जिस दिन, उस दिन मिलने आऊंगा। अपनी नील कमल सी आंखों में मेरा इंतजार रखना, अपनी नील कमल सी आंखों में मेरा इंतजार रखना। मैं चंद्रकांता का वीरेंद्र बनकर आऊंगा, मैं चंद्रकांता का वीरेंद्र बनकर आऊंगा। महुआ के पेड़ से पक्कर झड़े फूल से तैयार, ताजी ताड़ी थी तुम और मैं पारो की देवदास सा तुम्हारा दास। तुम मेरे लिए पारिजात की फूलों के समान मानसिक सुकून देने वाली औषधि हो। चंपा के समान सुगंधित तुम्हारी देह मेरे मृत प्राय मन में नए प्राण फूंकती है। रात रानी के फूल के समान तुम्हारी गंध बांधती है मुझे। तुमसे बंधा तुम्हारा बंधक, देवदास हूं मैं, हाँ तुम्हारा दास हूं मैं। धन्यवाद।
अब मैं एक ऐसा विषय उठाना चाहती हूँ जो मुझे कई बार चुभता है कि समाज में उनका मजाक भी उड़ाया जाता है। मेरी रचना है किन्नर। व्यंग्यात्मक हंसी में भी प्रेम तलाशते, अभिशप्त जीने को मजबूर। व्यंग्यात्मक हंसी में भी प्रेम तलाशते, अभिशप्त जीवन जीने को मजबूर। यह संवेदनाओं से भरे हृदय, यह संवेदनाओं से भरे हृदय। अपनी 2 जून की रोटी के लिए आपके घर खुशियों के मौकों पर भर भर झोली दुआएं दे जाते हैं। ये संवेदनाओं से भरे हृदय अपनी 2 जून की रोटी के लिए आपके घर खुशियों के मौकों पर भर भर झोली दुआएं दे जाते हैं। बदनसीबी की रेखाएं हाथ में लेकर पैदा हुए ये इंसान, बदनसीबी की रेखाएं हाथ में लेकर पैदा हुए ये इंसान, माँ बाप के दुलार के लिए तड़पते ही रह जाते हैं। माँ बाप के दुलार के लिए तड़पते ही रह जाते हैं। जिनकी दुआएं औरों के लिए आसमानों में कबूल की जाती हैं, जिनकी दुआएं औरों के लिए आसमानों में कबूल की जाती हैं, अपने लिए दुआओं के नाम पर इनकी झोली खाली ही रह जाती है। अपने लिए दुआओं के नाम पर इनकी झोली खाली ही रह जाती है। एकांत में भगवान से शिकायत करते ये इंसान, एकांत में भगवान से शिकायत करते ये इंसान, मांगते हैं बस एक ही दुआ, हे भगवान अगले जन्म में मुझे ये रूप न देना। मांगते हैं बस एक ही दुआ, हे भगवान अगले जन्म में मुझे ये रूप न देना। अपने दुखों को ताली बजा बजा कर कुछ कम करना चाहते हैं, अपने दुखों को ताली बजा बजा कर कुछ कम करना चाहते हैं, और आपके सुख में ताली बजा नाच गाकर आपकी खुशी के लिए दुआएं दे जाते हैं। आपके सुख में ताली बजा नाच गाकर आपकी खुशी के लिए दुआएं दे जाते हैं। घटिया मानसिकता रखने वाले लोग इन्हें हेय दृष्टि से देखते हैं। कोई पूछे इस धुले पुछे समाज से, कोई पूछे इस धुले पुछे समाज से आखिर गलती क्या है इनकी जो उन्होंने इस रूप में जन्म पाया, आखिर गलती क्या है इनकी जो इन्होंने इस रूप में जन्म पाया। भगवान ने भी एक ही शरीर में स्त्री पुरुष दोनों के गुण देकर इनको छला है। भगवान ने भी एक ही शरीर में स्त्री पुरुष दोनों के गुण देकर इनको छला है। जब ये रूप भगवान ने ही दिया है तो फिर किस बात का मजाक, किस बात की घिन। क्यों व्यंग बाण चला चला कर पहले से ही छिदे हुए दिल में और छेद कर देना इस क्रूर समाज की नियति बन चुका है। क्यों व्यंग बाण चला चला कर पहले से ही छिदे हुए दिल में और छेद कर देना इस क्रूर समाज की नियति बन चुका है। इनकी पैदाइश भी बदकिस्मती और मौत उससे भी बड़ा परिहास। इनकी पैदाइश भी बदकिस्मती और मौत उससे भी बड़ा परिहास। एक सुंदर आत्मा को इस क्रूर संसार से यह कहकर विदा किया जाता है, इस रूप में फिर वापस ना आना किन्नर, तुम फिर वापस ना आना इस रूप में किन्नर। धन्यवाद। मेरी अगली रचना है आखिरी पेड़। अब नहीं रहता उस गांव में कोई, अब नहीं रहता उस गांव में कोई। पनिहारे ने गाती गुनगुनाती लाती थी पानी कुएं से, पनिहारे ने गाती गुनगुनाती लाती थी पानी कुएं से। घरों से उठता था धुआं चूल्हे का, घरों से उठता था धुआं चूल्हे का। आती थी सौंधी सी गंध रोटी और साग की,
आती थी सौंधी सी गंध रोटी और साग की, नासिका में आज भी महकती है वो महक, नासिका में आज भी महकती है वो महक। रामदिन काका की नीम तले खटिया और झूलों पर पैंग बढ़ाते झोंटे लेते, लड़कियों के ऊंचे होते जाते गीतों के स्वर। रामदिन काका की नीम तले खटिया और झूलों पर पैंग बढ़ाते झोंटे लेते, लड़कियों के ऊंचे होते जाते गीतों के स्वर। गिलहरियों चिड़ियों की चहचहाट और जानवरों को हांकने की होड़, पेड़ों पर निशाना लगाती गुलेलें और बाग में बच्चों का शोर, पेड़ों पर निशाना लगाती गुलेलें और बाग में बच्चों का शोर। खो गई पगडंडियां, खो गई पगडंडियां, खो गई पतंगे, खो गया उस गांव का वो आखिरी पेड़, खो गया उस गांव का वो आखिरी पेड़। कटते समय आखिरी बार, कटते समय आखिरी बार शिकायत भरी डब डबाई आंखों से देखा था उन ललचाई आंखों को, जिन्होंने बीज की जगह बोए थे इमारतों के जंगल, जिन्होंने बीज की जगह बोए थे इमारतों के जंगल। अब ढूंढते हैं छांव उस आखिरी पेड़ की, अब ढूंढते हैं छांव उस आखिरी पेड़ की। धन्यवाद। मेरी अगली रचना है आस्था के कमल। ये रचना पति पत्नी के आपसी विश्वास की रचना है। प्रेम और विश्वास के दरिया में ही खिलते हैं आस्था के कमल, प्रेम और विश्वास के दरिया में ही खिलते हैं आस्था के कमल। तुम खरे उतरना इस विश्वास पर, तुम खरे उतरना इस विश्वास पर, ना मुरझा पाए यह कमल स्मरण रहे, ना मुरझा पाए यह कमल स्मरण रहे। जीवन यौवन सौंप दिया है तुम्हें तुम्हारी संगिनी ने, तुम भंवरे ना बन जाना, ना मंडराना फूल फूल, सहेज रखना खुद को। जीवन में राह नहीं मिलेंगी तुम्हें, उन गुमशुदा राहों पर कहीं गुम ना हो जाना। यौवन की उमंग में तितलियां भटकाएंगी तुम्हें, तुम भटकना नहीं, हर पल स्मरण रखना, किसी को तुम्हारा हर पल इंतजार है। और जब पार कर लोगे उम्र का यह पड़ाव, सिर्फ संगनी की संग होगी तुम्हारे। हर पल स्मरण रखना, किसी को तुम्हारा हर पल इंतजार है। और जब पार कर लोगे उम्र का यह पड़ाव, तब सिर्फ संगनी की ही संग होगी तुम्हारे। दिल ना दुखाना उसका, दिल ना दुखाना उसका, वही है मानसिक संबल तुम्हारा। जब सभी सहारे छूट जाएंगे, तब हाथों में हाथ दिए वही होगी संग तुम्हारे। कठिन से कठिन समय में भी जो संबल बन जाएगी, ढाल है जीवन संगनी तलवार ना दिखाना, तुम पर आए हर एक वार को खुद ही घेर जाएगी। बस तुम बने रहना उसके आस्था के कमल, बस तुम बने रहना उसके आस्था के कमल। पति पत्नी की मीठी नोकझोंक पर मेरी एक रचना है, मौसम के रंग जिंदगी के संग। और ऐसा शायद सभी घरों में होता होगा जो मैंने इस रचना में लिखा है। मौसम का मिजाज भी तुम सा है, मौसम का मिजाज भी तुम सा है, कभी जून की गर्मी सा उबाल खाता तो कभी अंगारे बरसाती जुबां सा, कभी जुलाई अगस्त की बरखा सा नेह बरसाता, जैसे जलते तवे पर डाल दी हो किसी ने पानी की बूंदे, जैसे जलते तवे पर डाल दी हो किसी ने पानी की बूंदे, तवे पर छुन छुन की ध्वनि के साथ, तवे पर छुन छुन की ध्वनि के साथ, पहले उबाल फिर शांत होती बूंदे, पहले उबाल
फिर शांत होती बूंदें। जैसे मुझे मनाते मनाते तुम्हारे चेहरे पर भी कभी क्रोध तो कभी प्रेम आ ही जाता है, फिर मना ही लेते हो प्रेम से, तेज बारिश की तरह बरसकर जाता रहता है मेरा क्रोध और हंसी फूट पड़ती है चेहरे पर। बनावटी क्रोध का चेहरा बनाते बनाते चेहरे की मांसपेशियां भी थक जाती हैं। बनावटी क्रोध का चेहरा बनाते बनाते चेहरे की मांसपेशियां भी थक जाती हैं, मेरी और शायद तुम्हारी भी, मेरी और शायद तुम्हारी भी। आखिर छोड़ देते हैं खुद को आजाद, हंसी का चेहरा बन। कभी सर्दी की सर्द रातों से जम जाते हैं शब्द भी मुंह में, कभी सर्दी की सर्द रातों से जम जाते हैं शब्द भी मुंह में, लाख पूछो मगर व्यस्तता का आवरण ओढ़ जमा देते हो सारे शब्द। कानों में जम गई बर्फ की तरह, या तो शब्दों को मस्तिष्क तक जाने नहीं देते तुम, या जरूरी नहीं समझते हर बात का उत्तर देना। खींच कर जब मैं डाल देती हूं कान में तुम्हारे, गर्म चाय की तरह खोलते बोलते शब्द, तो घुल जाती है बर्फ, तो घुल जाती है बर्फ, खुल जाते हैं कान पर्दे तक, खुल जाते हैं कान पर्दे तक, बिल्कुल साफ सुनाई देता है। उसके बाद एक सुई का गिरना भी, बिल्कुल साफ सुनाई देता है। उसके बाद एक सुई का गिरना भी, फिर आ जाती है हंसी, फिर आ जाती है हंसी, शरीर कप कपाती रजाई ओढ़े, दिसंबर जनवरी के मौसम की तरह एक दूसरे के चेहरे देख, खट्टी मीठी तीखी रसीली, खट्टी मीठी तीखी रसीली, कभी नमकीन तो कभी कसैली, नित नए रंग बदलती है जिंदगी, नित नए रंग बदलती है जिंदगी। ठीक ही समझा आपने, ठीक ही समझा आपने, मौसम की तरह मिजाज बदलती है जिंदगी, मौसम की तरह मिजाज बदलती है जिंदगी। मेरी एक रचना है खेतों में काम करने वाली महिलाओं के ऊपर। कविता का शीर्षक है नैसर्गिक सुंदरता। सांवले सलोने चेहरे पर, सांवले सलोने चेहरे पर चमकती सफेद दंत पंक्ति, सांवले सलोने चेहरे पर चमकती सफेद दंत पंक्ति, खूबसूरत उन्हें बनाती है, खूबसूरत उन्हें बनाती है। खेतों में काम करती महिलाएं हंसी ठिठोली करते करते काम निपटाती हैं, खेतों में काम करती महिलाएं हंसी ठिठोली करते करते काम निपटाती हैं। नपी तुली देह चंचल निगाहें, साड़ी में लिपटी वे सशक्त महिलाएं, नपी तुली देह चंचल निगाहें, साड़ी में लिपटी वे सशक्त महिलाएं नैसर्गिक सौंदर्य की प्रतिमाएं नजर आती हैं, नैसर्गिक सौंदर्य की प्रतिमाएं नजर आती हैं। मांग भर सिंदूर काजल भरी आंखें, मांग भर सिंदूर काजल भरी आंखें आत्मविश्वास से परिपूर्ण नजर आती हैं, आत्मविश्वास से परिपूर्ण नजर आती हैं। पति के संग कंधे से कंधा मिला, पति के संग कंधे से कंधा मिला गृहस्थी का बोझ उठाती हैं, तनिक नहीं घबराती हैं। उनकी यही सब खूबियां उन्हें इस संसार में बेहद खूबसूरत बनाती हैं, उनकी यही सब खूबियां उन्हें इस संसार में बेहद खूबसूरत बनाती हैं। मेरी एक और रचना है, जुगनू बन गए ख्वाब। प्रेम की धुन पर मन मुस्काया, प्रेम की धुन पर मन मुस्काया, आंखों ने दिल का हाल सुनाया, आंखों ने दिल का
हाल सुनाया। इंद्रधनुष से रंग खिले हैं, इंद्रधनुष से रंग खिले हैं, जब से तेरे नैना मेरे नैनों से मिले हैं, जब से तेरे नैना मेरे नैनों से मिले हैं। धानी चूनर ओढ़ चली मैं, धानी चूनर ओढ़ चली मैं, दूर गगन पर दौड़ चली मैं, दूर गगन पर दौड़ चली मैं। भीड़ में रहना फिर ना आया, भीड़ में रहना फिर ना आया, एकाकीपन ही मंदाया। यादें तेरी घेर रही हैं, यादें तेरी घेर रही हैं, हंसी लुका छिपी खेल रही है, हंसी लुका छिपी खेल रही है। मुस्कानों ने डाला डेरा, मुस्कानों ने डाला डेरा, मन पंछी है आज अकेला, मन पंछी है आज अकेला। चांद हो तुम तो मैं हूं चकोरी, चांद हो तुम तो मैं हूं चकोरी, तेरे बिन ये रात है कोरी। साजन निंदिया चांद और तारे, साजन निंदिया चांद और तारे, प्रेम जगत के तार हैं सारे। पिया मिलन की आस में जागे, पिया मिलन की आस में जागे, जुगनू बन गए ख्वाब हमारे, जुगनू बन गए ख्वाब हमारे। धन्यवाद। अब मेरी अगली रचना है मृग मरीचिका। मृग मरीचिका जीवन सारा, मृग मरीचिका जीवन सारा तृष्णा में डूबा जाता है। तृष्णाग्रस्त हो खोया रहता, तृष्णाग्रस्त हो खोया रहता, हाथ नहीं कुछ आता है। मरुभूमि में उज्जवल जलसा, मरुभूमि में उज्जवल जलसा बार बार बहकाता है। कस्तूरी सा दिशा विहीन मन भटका भटका जाता है। कस्तूरी सा, जैसे कस्तूरी कस्तूरी कुंडल बसे मृग ढूंढे वन मही, वही बात यहां दी है। कस्तूरी सा दिशा विहीन मन भटका भटका जाता है। रेत खार की परतों पर सूर्य चंद्र जब प्रकाश बरसाते हैं, रेत खार की परतों पर सूर्य चंद्र जब प्रकाश बरसाते हैं, लगता जैसे भरा जलाशय पास जाओ तो अदृश्य हो जाता है। दीपक तले पतंगा फिर आकर्षित हो जाता है, दीपक तले पतंगा फिर आकर्षित हो जाता है, अपने पंख जलाकर औंधे मुंह धरती पर आता है, अपने पंख जलाकर औंधे मुंह धरती पर आता है। चांद से मिलने खोई चकोरी, चांद से मिलने खोई चकोरी, प्यासी उड़ उड़ जाती है, खाती है अंगार मोह में, खाती है अंगार मोह में, अपनी चोंच जलाती है। इटली के मैसीना जल से आकाश में दृश्य बनते हैं, इटली के मैसीना जल से आकाश में दृश्य बनते हैं, घर महल हवा में दिखते जादुई तिलस्मी लगते हैं। जापानी तो यामा खाड़ी आकाश में दृश्य बनाती है, जापानी तो यामा खाड़ी आकाश में दृश्य बनाती है, बार बार लोगों के मन में डर और भ्रम फैलाती है। सत्य को जांचे बिना जब तृष्णा में हम मरते हैं, सत्य को जांचे बिना जब तृष्णा में हम मरते हैं, जान नहीं पाते सच्चाई, जान नहीं पाते सच्चाई कि भूगर्भ के उथल पुथल कोहरे और गैस से हवाओं में दृश्य बनते हैं। ऐसा ही ये जीवन सारा, ऐसा ही ये जीवन सारा भटका भटका जाता है। परम पिता में लीन हुए जो उन्हें कोई न भटका पाता है, परम पिता में लीन हुए जो उन्हें कोई न भटका पाता है।
धन्यवाद। एक मेरी रचना मधुमक्खियों के ऊपर मैंने लिखी है। नृत्यांगना सी रंगत, नृत्यांगना सी रंगत छरहरी, बिजली सी फुर्तीली योद्धा घुमंतु। मधुमक्खियों को आपने देखा होगा, फूलों के चारों ओर मंडराती रहती हैं और फूलों का रस लेकर शहद बनाती हैं। बिजली सी फुर्तीली योद्धा घुमंतु, चक्री सा नृत्य कर, जब तेज स्वर में बजाती हैं सारंगी सी धुन, तो मादकता बिखर जाती है हवाओं में, तो मादकता बिखर जाती है हवाओं में, फूल डूब जाते हैं वाद्य यंत्रों सी मधुर आवाज में, फूल डूब जाते हैं वाद्य यंत्रों सी मधुर आवाज में। उन्हें मग्न देख चुपचाप किसी चिकित्सक की भांति, उन्हें मग्न देख चुपचाप किसी चिकित्सक की भांति इंजेक्शन से खींच लेती है मकरंद। ठीक उसी पल अपने पंखों से फूलों को सहला, जैसे इंजेक्शन लगाने के बाद रुई लगाकर सहलाया जाता है, ठीक उसी प्रकार अपने पंखों से फूलों को सहला, चिपका लेती हैं परागकण और चल देती हैं प्रकृति द्वारा सौंपी गई जिम्मेदारी का निर्वाह करने, पेड़ पौधों की संख्या बढ़ाने, आधा लीटर शहद बनाने के लिए 20 लाख फूलों से मकरंद चूस 1 लाख किलोमीटर की यात्रा कर हजारों साल तक ना खराब होने वाला अमृत शहद बनाने और धरा को हरा भरा करने। इस चिंता के साथ कहीं खत्म ना हो जाए जीवन। मानव ये हरियाली और उपहार समझ ही नहीं पाते। मानव ये हरियाली और उपहार जो मधुमक्खियों की देन है समझ ही नहीं पाते। भूल गए हैं शायद आइंस्टीन का कथन, भूल गए हैं शायद आइंस्टीन का कथन, यदि सारी मधुमक्खियां गई मर, 4 वर्ष में खत्म हो जाएगा इस धरा का हर घर। यदि सारी मधुमक्खियां गई मर, तो 4 वर्ष में खत्म हो जाएगा इस धरा का हर घर। धन्यवाद। एक स्त्रियों के ऊपर रचना है, स्त्रियों ये स्त्रियां, पेज नंबर 68 पर दिया है मेरी किताब में। स्त्रियां प्रेम करती हैं परिवार से, स्त्रियां प्रेम करती हैं परिवार से, रखती हैं ख्याल हर दरो दीवार का, रखती हैं ख्याल हर दरो दीवार का, माफ कर देती हैं अपमान सहकर भी, सह जाती हैं चोट स्वाभिमान पर भी, बार बार टूट कर फिर जुड़ जाती हैं, अक्सर छुपा जाती हैं पीड़ा मुस्कान के पीछे। स्त्रियां रखती हैं ख्याल सभी की पसंद का, परोसती हैं स्नेह भी भोजन के साथ, मुस्कुराहटों में ढूंढती हैं खुद की पसंद, मुस्कुराहटों में ढूंढती हैं खुद की पसंद और पा लेती हैं तृप्ति। ज्यादा सम्मान की आदत नहीं उन्हें, थोड़े से ही अभिभूत हो जाती हैं, घूमती रहती हैं घर में इस कोने से उस कोने तक, घूमती रहती हैं घर में इस कोने से उस कोने तक, सोती हैं कि नहीं या लेती हैं अधपकी नींद, सोती हैं कि नहीं क्या लेती हैं अधपकी नींद, बड़बड़ाती हैं अक्सर रातों में शायद अगले दिन की चिंता में, बड़बड़ाती हैं अक्सर रातों में शायद अगले दिन की चिंता में। पूरे परिवार की धुरी स्त्री के हटते ही ढह जाता है फरमाइशों का किला, स्त्री के हटते ही ढह जाता है फरमाइशों का किला,
मन के बिखराव से। बिखर जाते हैं घर, रह जाता है मकान, कुछ चलते फिरते प्राणियों का। वापस आते ही महसूस करते हैं अपनी महत्वता। घर फैला देख, गुस्से में भुनभुनाकर, अंदर मन में मुस्कुराकर। घर फैला देख, गुस्से में भुनभुनाकर, अंदर मन में मुस्कुराकर, फिर लग जाती हैं अपने काम में, फिर से मकान को घर बनाने में, फिर से मकान को घर बनाने में। धन्यवाद। एक रचना है मेरी किताबों के ऊपर। किताबें गुमसुम रहती हैं, किताबें गुमसुम रहती हैं, आवाज नहीं करती। किताबें गुमसुम रहती हैं, आवाज नहीं करती, सुनाती सब कुछ है लेकिन, सुनाती सब कुछ है लेकिन, बड़ी खामोश होती हैं। छुपा लेती हैं सब कुछ बस, छुपा लेती हैं सब कुछ बस, घुटन वो खुद ही सहती हैं। दफन कर लेती बेचैनी, दुख वो खुद ही सहती हैं। लोग जो कह नहीं पाते, किताबों में वो लिख जाते। लोग जो कह नहीं पाते, किताबों में वो लिख जाते। खुद तो निश्चिंत हो जाते, किताबों को वो भर जाते। खुद तो निश्चिंत हो जाते, किताबों को वो भर जाते। अगर कोई झांकना चाहे, किताबें आईना बनती। अगर कोई झांकना चाहे, किताबें आईना बनती। अगर कोई देखना चाहे, अक्स हर शख्स का बनती। अगर कोई देखना चाहे, अक्स हर शख्स का बनती। हृदय का बोझ ढोती हैं, बड़ी बेचारी होती हैं किताबें। हृदय का बोझ ढोती हैं, बड़ी बेचारी होती हैं। किसी दुखियारे प्रेमी सी, किताबें बहुत रोती हैं। किसी दुखियारे प्रेमी सी, किताबें बहुत रोती हैं। अब मैं इस किताब का जो टाइटल है, जब नाराज होगी प्रकृति, ये रचना आपके सामने रख रही हूँ। जब नाराज होगी प्रकृति, तब नीली नहीं फैली होगी काली क्रूर रोशनी आकाश में। जैसे बहुत बीमार चेहरे में धसी आंखों ने सेंध मार दी हो किसी ब्लैक होल में। जैसे बहुत बीमार चेहरे में धसी आंखों ने सेंध मार दी हो किसी ब्लैक होल में। बढ़ जाएंगी समुद्र में ज्वार भाटों की तीव्रता। बढ़ जाएंगी समुद्र में ज्वार भाटों की तीव्रता। मछलियां किनारों पर पड़ी तड़प रही होंगी। मछलियां किनारों पर पड़ी तड़प रही होंगी। मन के भीतर फट पड़ेंगे कई तरह के ज्वालामुखी। मन के भीतर फट पड़ेंगे कई तरह के ज्वालामुखी। मुख से आएंगे कई तरह के लावे बाहर। मुख से आएंगे कई तरह के लावे बाहर। कलेजा कस मसाएगा और पिएगा क्रोध। कलेजा कस मसाएगा और पिएगा क्रोध और भय का कोई सम्मिश्रित स्प्रे। तमाम सुरंगों के मुख हो जाएंगे बंद। तमाम सुरंगों के मुख हो जाएंगे बंद। इतने पत्थर टूटेंगे पहाड़ों की छाती से। इतने पत्थर टूटेंगे पहाड़ों की छाती से। गिरेंगी सर से 100 तरह की बिजलियां। गिरेंगी सर से 100 तरह की बिजलियां। हवा हो जाएगी बावरी। हवा हो जाएगी बावरी। ओ मेरे हमजात मानव, ये बता। ओ मेरे हमजात मानव, ये बता कि ऐसे में तुम्हारे साथ मुझ जैसे कवि का नाम तक क्या नहीं लिख जाएगी कोयले की कालिख से। क्या नहीं लिखा जाएगा
कोयले की कालिख से। धन्यवाद। एक मोटिवेशनल पोयम है संकल्प। रखना कदम जहां तुम संकल्प साथ लेना, लक्ष्य को पा ही लोगे कठिनाइयां निगल कर, लक्ष्य को पा ही लोगे कठिनाइयां निगल कर। लौ को जलाए रखना मन में बिठाए रखना, लौ को जलाए रखना मन में बिठाए रखना। संकल्प के दिए को हर पल जलाए रखना, संकल्प के दिए को हर पल जलाए रखना। मिट जाएगा अंधेरा चमकीला बन सवेरा, तुमसे गले लगेगा लक्ष्य खड़ा मिलेगा। मिट जाएगा अंधेरा चमकीला बन सवेरा, तुमसे गले लगेगा लक्ष्य खड़ा मिलेगा। संकल्प अमूल्य धन है, संकल्प अमूल्य धन है, संकल्प तेरी लगन है। संकल्प जीत ही है तेरे साथ हर घड़ी है, संकल्प जीत ही है तेरे साथ हर घड़ी है। संकल्प ही तुम्हारा है जीत की पताका, संकल्प ही तुम्हारा है जीत की पताका। रहे संकल्प के धनीगर संसार है तुम्हारा, रहे संकल्प के धनीगर तो संसार है तुम्हारा। ये रचना थी मेरी संकल्प। अब मैं अपनी रचनाएं तो समाप्त करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप ये पुस्तक जरूर खरीदेंगे और मुझे उत्साहित करेंगे, प्रोत्साहित करेंगे कि मैं आगे भी कुछ अच्छा लिखने की कोशिश करती रहूँ। ये बुक मेरे फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल है, आप फ्लिपकार्ट से ये मंगा सकते हैं। अब मैं, क्योंकि मुझे संगीत का बहुत शौक है और बिना संगीत सुनाए तो कुछ सुनाए मेरा काम अधूरा लगता है मुझे, तो इसलिए मैं एक गजल और एक गीत आपको सुनाना चाहती हूँ। गजल है साहिर होशियारपुर जी की, कौन कहता है मोहब्बत की जुबां होती। कौन कहता है मोहब्बत की जुबां होती है, कौन कहता है मोहब्बत की जुबां होती है। ये हकीकत तो निगाहों से बयां होती है, कौन कहता है मोहब्बत की जुबां होती है। रूह को शाद करे, दिल को जो पुर नूर करे, रूह को शाद करे, दिल को जो पुर नूर करे, हर नजारे में ये तन्वीर कहाँ होती है। ये हकीकत तो निगाहों से बयां होती है, कौन कहता है मोहब्बत की जुबां होती है। वो ना आए तो सताती है खलिश सी दिल को, वो ना आए तो सताती है खलिश सी दिल को, वो जो आई तो
वो जो आई तो खलश और जवां होती है, वो जो आई तो खलश और जवां होती है। ये हकीकत तो निगाहों से बयां होती है। कौन कहता है, कौन कहता है, कौन कहता है, कौन कहता है। धन्यवाद। एक गुलजार साहब का लिखा गीत मैं आपके सामने रखने जा रही हूँ, मुझे बेहद पसंद है। मेरी जान मुझे जाना कहो, मेरी जान मेरी जान मेरी जान, जान कहो अनजान मुझे, जान कहाँ रहती है सदा, जान कहो अनजान मुझे, जान कहाँ रहती है सदा, अनजानी राहों पे जान के जाए कौन भला। मेरी जान मुझे जाना कहो, मेरी जान मेरी जान। सूखे सावन बरस गए, कितनी मार आँखों में, सूखे सावन बरस गए, कितने मार आँखों से, दो बूंदे ना बरसे इन भीगी पलकों से। मेरी जान मुझे जाना कहो, मेरी जान मेरी जान। धन्यवाद। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। प्रणाम। नमस्कार।